Surbi. Today I'm here to talk about the interview rounds. As you already know, there are 4 interview rounds. So today I'm going to explain the first round. Your first round is your introduction round. So it's all about you. It's all about where are you from, what do you do, and what do you do in your leisure time, and any work experience you may have. So I worked in skin industry, so they asked me what was my role there. So I explained all my thing in 2-3 points. So if you have any experience, be ready with this very common question. They will definitely ask you what was your role there, or what was your key responsibilities, and what do you do at your work. So it's like same question but in different words. So just try to prepare this question in advance. They will definitely ask you this. एंड द सेकेंड थिंग इज, जब आप अपना रिज्यूमे रेडी करते हैं, सो सिर्फ ऐसे नहीं करना रिज्यूमे रेडी किया और उनको जाके सबमिट कर दिया. अगर आप ऐसे करेंगे तो डेफिनेटली फर्स्ट या सेकेंड राउंड में यू विल आउट. तो ऐसे नहीं करना है आपको. आपको क्या करना है, अपने रिज्यूमे को पूरा स्टडी करना है. आपको पता होना चाहिए कि आपने रिज्यूमे में जितनी भी लाइंस लिखी हैं वो क्या लिखा है. मतलब अगर आपने मेंशन किया है कि आप इससे पहले 2 कंपनीज में वर्क कर चुके हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि आपने जो अपना फर्स्ट जॉब है वो कौन से ईयर में छोड़ा था, और जो आपका सेकंड जॉब है या फिर जिसमें आप अभी काम कर रहे हो आपने कब ज्वाइन किया था. सो ऑल दिस क्वेश्चन दे जस्ट वांट टू नो कि आपने अपना रिज्यूमे पढ़ा भी है या फिर सिर्फ उन्हें ला के दे दिया है. ठीक है. तो अपने रिज्यूमे की स्टडी करके जानी है आपको. ये एक बेसिक थिंग है. मुझे लगता है कि ये सबको करना ही चाहिए, बट जब हम प्रेशराइज होते हैं तो हम बेसिक चीज़ें भी भूल जाते हैं. सो डोंट फॉरगेट दिस. इट्स जस्ट वेरी इंपॉर्टेंट. एंड सेकेंड थिंग इज, अपनी हॉबीज़ पे आपको थोड़ा सा फोकस करना है कि जो भी आप अपनी हॉबी लिखते हैं उसमें आपको पता होना चाहिए आपने जो भी मेंशन किया है क्या वो आप इंग्लिश में एक्सप्लेन कर पाएंगी. For example, there were girls, they have mentioned that their hobby is cooking. So जितने भी लड़कियों ने ये मेंशन किया था कि उनकी हॉबी कुकिंग है, इंटरव्यूअर ने बोला कि मुझे एक्सप्लेन करिए कि आप कौन सी डिश सबसे अच्छी बना सकते हैं. So they really don't want to know whether you are good at cooking or not. They just want to know whether you can explain the recipe, whether you can communicate in English or not. So the basic or the concept behind all those questions is they just want to know whether you can speak in English or not. So if you are preparing yourself for the interview, so be ready with all this cross question. जैसे हम अपने स्कूल में करते थे ना कि मैम ने बता दिया ये इम्पॉर्टेंट पैराग्राफ है, इसमें से क्वेश्चन आएंगे, तो हम क्या करते थे अपने नोटबुक में 3-4 क्रॉस क्वेश्चंस बना लेते थे कि अगर एग्जामिनर ने ऐसे पूछा तो ऐसे लिख देंगे. सो वही करना है, वही स्ट्रैटेजी फॉलो करनी है आपको यहाँ पे भी. दैट वॉज आई डिड एंड इट वर्कड एंड आई गॉट सिलेक्टेड. Right, so यही strategy follow करिए. Definitely you will crack your interview in your first or second attempt. Well, I got selected in my second attempt because इससे पहले मैं बस ऐसे ही मजे में चली गई थी, बट ऐसे नहीं होता है. मतलब इतना इजी भी नहीं है और इतना डिफ़िकल्ट भी नहीं है कि नहीं कर सकते. तो अगर आप इसको इतना इजी लेंगे तो परेशानी हो जाएगी. इतना इजी मत लीजिए, थोड़ी सी प्रिपरेशन करके जाइए, डेफिनेटली सिलेक्ट हो जाएंगे. ओके. So next video में मिलते हैं. I will share all the things about BMI round. Our next round is BMI round, so I will take care of this round for the next video. If you like this video, do subscribe it, do share it, and don't forget to like this video and do whatever you want to do. Just don't